अच्छी है मूवी। बताइए मतलब आपको एक्टिंग कैसी लगी? एक्टिंग बहुत अच्छी है सूरज पांचोली सूरज पंचोली, सुनील सुनील शेट्टी, शेट्टी हीरो सूरज सब पंचोली की बहुत दिनों के बाद मूवी आई है, कैसी रही उसकी एक्टिंग? बहुत वंडरफुल है, बहुत अच्छी है। सॉन्ग्स भी अच्छे हैं सब। कितने स्टार्स देंगे? 5। वेरी वेरी नाइस, बहुत अच्छी मूवी है और ये मूवी के लिए मेरी तरफ से 5 स्टार एज अ ऑडियंस करके बहुत अच्छी है। डायरेक्शन और सूरज पंचोली की जो एक्टिंग है ऑसम, सुपर डुपर हिट है। और सूरज पंचोली जी के अलावा अगर बाकी स्टार्स की एक्टिंग की बात की जाए सुनील शेट्टी जी की बहुत एक्टिंग अच्छी लगी, जो कि हमेशा वो जो काम करते हैं हर एक के दिल को छू जाते हैं, वैसी उनकी एक्टिंग है। सिनेमाटोग्राफी तो बहुत बढ़िया है, एक्शन मूवी है, इसलिए सब जन देखने आइए। मैं तो सबको बोल रहा हूँ कि ये मूवी देखनी चाहिए, हर एक हिंदू ये मूवी देखे। ठीक है, अच्छे गाने हैं। 5 स्टार ऑब्वियसली, थैंक यू। बहुत अच्छी मूवी है। बिल्कुल पूरे हाइप में दिख रहे हैं आप। यस, पूरे हाइप में आप लग रहे हैं। कैसी लगी मूवी? बहुत अच्छी मूवी है। ऐसी मूवी हर किसी ने देखना चाहिए। ये दिल से बनाई हुई मूवी है, जो दिल खोल के इसका आनंद लेना चाहिए और बोलना चाहिए हर हर महादेव, हर हर महादेव। और एक्टिंग की अगर बात की जाए तो आप नहीं, एक्टिंग हो ही नहीं सकती दिल से जो क्योंकि काम ये होता है उसका कल्टीवेट हो acting- गया हाँ, हम लोग वो काम में मिल गए वो। कितने तो- स्टार्स देंगे मूवी को? 5 स्टार। यस। हेलो, कैसी लगी मूवी? मूवी बहुत अच्छी है, क्योंकि हम हर साल सोमनाथ जी के दर्शन करने जाते हैं। तो हम लोग को पता नहीं था कि इतना उसके पीछे इतना हिस्ट्री रहेगा। तो हम लोग जाते थे, दर्शन करते थे, हम लोग की आस्था है वहाँ पे। और आज पता चला मूवी देख के कि कितने जनों ने उसके प्राण की आहुति दे दी है। और वही कि हम लोग को कुछ पता ही नहीं था। आज हमीर का जो कैरेक्टर निकाला है सूरज पंचोली, एक सॉलिड एक्टिंग की है वहाँ उन्होंने, और बहुत मज़ा आ रहा था देखने। ऐसा लग रहा था कि ख़त्म ही नहीं हो सके मूवी। बहुत अच्छा लगा। और मेरे जैसे लोगों को समझ में आ रहा है कि उसके पीछे कितने जनों ने क्या क्या किया है। और हम लोग अभी जाते हैं, सीधा दर्शन करते हैं, बाकी जो ट्रेंड चालू है वो देख रहे हैं, सब वैसे जाके दर्शन कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे की हिस्ट्री सब पता चले, बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू। हर हर महादेव। बहुत सीखने जैसा है और हाँ, देखने में अलग, क्योंकि हिस्ट्री किसी को पता ही नहीं है ना। जो भी अभी जाते हैं 12 ज्योतिर्लिंग का दर्शन करते हैं, जैसे सोमनाथ जी फर्स्ट ज्योतिर्लिंग है, वैसे सब जन जाते हैं, ट्रेंडी है, केदारनाथ जाते हैं। लेकिन अभी ऐसे और मूवी निकलना मांगता है कि सब हिस्ट्री भी पता चले, क्योंकि सूरज पंचोली और बाकी सुनील शेट्टी तो है ही सीनियर, सब बहुत अच्छी लगी। और गाने कैसे लगे? गाने भी बहुत अच्छे हैं, सब ओवरऑल बहुत अच्छा था मूवी। एंड स्टारकास्ट वगैरह सब 5 में से कितने स्टार्स? 5 स्टार्स। यस, थैंक यू। हर हर महादेव। कैसी लगी मूवी? बहुत बहुत अच्छी। अगर एक्टिंग की बात की जाए तो सूरज पंचोली, आकाश शर्मा जी, सुनील शेट्टी, कैसी लगी? सबकी एक्टिंग बहुत बहुत अच्छी थी, रेयर लग रही थी सब। मतलब ऐसे लग रहा था कि हमारे साथ ऐसे हुआ है, हम ऐसे महसूस कर रहे थे कि मुझे वहाँ पे चाहिए था, ऐसे हो। मूवी में से क्या आपको देखकर सीखने मिला? क्या ऐसी चीज़ जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? बच्चों को नहीं पता है, बच्चों को दिखाना चाहिए। किताबों में जो दिखता है वो नहीं है। मतलब पिक्चर देखेंगे अभी, बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को देखना है, कि पता चले जाएगा। क्योंकि किताबों में पढ़ते हैं वो उतना छोड़ देते हैं, लेकिन ये देखेंगे ना तो उनको मतलब रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और गाने हैं मूवी में? है गाने, लेकिन ठीक ठाक। कितने स्टार्स देंगे? 5 में से 5 स्टार।